Hello dear genius friends, a very warm welcome to your social studies class with your learning buddy Aprajita. And today let's start the book Jelly Bean Journeys in Social Studies class 8 by Brain Root series. And children, the lesson we are going to do today is chapter number 4, agriculture. So aaj hum kya padhenge, kiske bare mein? Agriculture ke bare mein. Let's first read the topics which we are going to cover in this chapter, sum and substance. Origin of agriculture. Agriculture ka origin kahan se hua? Compile the factors affecting agriculture, different types of farming and agriculture practices. So here we have to find out what, define the following words. Kuch words diye gaye hain, unko define karna hai. To yahi जो वर्ड्स हैं इनके बारे में हम अभी इस चैप्टर में पढ़ेंगे. तो फर्स्ट वील रीड द चैप्टर एंड देन यू आर गोइंग टू डिफाइन दिस. लेट्स रीड द वर्ड्स. एग्रीकल्चर, सेरिकल्चर, पिसिकल्चर, विटिकल्चर, हॉर्टिकल्चर. सो सी इन कल्चर व्हेन यू ऐड दीज वर्ड्स, दिस इज द मेन वर्ड कल्चर. और इसमें जब हम एग्री ऐड कर देते हैं तो ये बन जाता है एग्रीकल्चर. सेरी ऐड कर देते हैं तो ये बनता है सेरीकल्चर. देन पिसी इज पिसिकल्चर, विटी विटिकल्चर, हॉटी प्लस कल्चर हॉर्टिकल्चर. ओके, लेट्स स्टार्ट द चैप्टर. द बेसिक नीड्स ऑफ मैन आर फूड एंड क्लोदिंग. हमारी बेसिक नीड्स क्या होती हैं? हमें खाना चाहिए, जीने के लिए खाना चाहिए, हवा पानी चाहिए, और क्लोदिंग्स चाहिए, कपड़े चाहिए पहनने के लिए. सिंस प्रिमिटिव टाइम्स हिज एक्टिविटीज हैव बीन गाइडेड बाय द नीड टू फुलफिल दीज नीड्स. मैन विद हिज इंटेलिजेंस ऑब्जर्व द नेचुरल ग्रोथ ऑफ प्लांट्स अराउंड हिम. अब जो प्रिमिटिव मैन था, अर्ली एज अर्ली टाइम का जो मैन था, उसने अपने चारों तरफ का जो प्लांट्स हैं, जो नेचुरल चीज़ें हैं, उसको ग्रो होते हुए देखा है अपने इंटेलिजेंस को यूज़ करते हुए. He attempted to produce a regular supply of his food requirements from soil. और इस soil से, इस ज़मीन से ही अपनी food की जो requirements है उसको पूरा करता आ रहा है इंसान. This gave birth to agriculture. और इसी ने agriculture को जन्म दिया. The beginning of settled life and dawn of human civilization owe their origin to agriculture. Now the origin of agriculture. The earliest evidence of farming lies in West Asia, where around 8,000 years ago, wheat and barley were first grown in the fields entirely by hand. जो सबसे पहला एविडेंस मिला है फार्मिंग का, वो कहाँ मिला है? वेस्ट एशिया में, जहाँ की 8,000 ईयर्स पहले वीट और बाली पहली बार उगाए गए थे फील्ड्स में, टोटली हाथों से. No machines were used, okay? No advanced technology was there. In Mexico, maize was grown 6,500 years ago, and in China, rice was the first cultivated around 5,000 years ago. Alag alag jagahon pe alag alag cheeze bahut saalon pehle ugai gayi. In ancient Egypt, water for irrigation from the river Nile and fertile alluvial soil enabled the farmers to produce large quantities of food. अब इजिप्ट में जो एंशियंट इजिप्ट था, वहाँ पे जो वाटर जो इरिगेशन के लिए यूज़ किया गया था नाइल रिवर से, और जो फर्टाइल अलूवियल सॉइल था, अलूवियल सॉइल आपको पता है कि बहुत फर्टाइल होता है, इट्स वेरी गुड फॉर इरिगेशन, तो एग्रीकल्चर के लिए बहुत अच्छा होता है. तो इसने फार्मर्स को, फार्मर्स ने इससे क्या किया था? फार्मर्स को लार्ज क्वांटिटीज़ में फूड उगाने का, प्रोड्यूस करने का मौका मिला था. एग्रीकल्चर इज अमंग द ओल्डेस्ट इकोनॉमिक एक्टिविटीज ऑफ ह्यूमन. ह्यूमन की बहुत पुरानी एक्टिविटी है ये एग्रीकल्चर. ह्यूमन एक्टिविटीज दैट जनरेट इनकम आर कॉल्ड इकोनॉमिक एक्टिविटीज. जो पैसा जिससे आता है उसे कहा जाता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज. एग्रीकल्चर इज अ प्राइमरी एक्टिविटी. It made it possible for humans to have a sedentary lifestyle and permanent settlements. और इसी agriculture के द्वारा क्या हुआ? एक sedentary lifestyle जीने का मौका मिला और permanent settlements होने लगे.
It has been the key to development of human civilization for thousands of years. Whenever agriculture flourished, human civilization flourished. जब जब agriculture flourish हुआ है तब तब human civilization जो है वो भी flourish हुआ है. See, some primary activities, then secondary activities and tertiary activities. Okay children, let's read about these three types of activities. Primary activities में क्या क्या है? देखिए, agriculture, fishing, fish and gathering. Agriculture, fishing and gathering. Then secondary activities, steel manufacturing. अच्छा, okay. More primary activities, extraction and production of natural resources. Then comes the secondary activities, steel manufacturing, weaving of cloth and baking of bread. Then processing of available resources. And tertiary activities, transport, trade, banking, insurance and advertising. These provide support to the primary and secondary sector. और ये जो tertiary activities हैं, ये किसको support करती हैं? Primary activities को, primary sector को और secondary sector को. Now factors affecting the agriculture. Agriculture को कौन कौन से factors affect करते हैं? Climate. The first one is the climate. Elements of climate such as temperature and rainfall play an important role in determining agricultural activities all over the world. पूरे world में जो elements, ये climate के जो elements हैं, कौन कौन से? Temperature और rainfall, ये एक बहुत important role play करते हैं agriculture activities को determine करने में. Plants thrive best under certain temperature conditions, which also determine their growth period. और इससे ही plants के growth period का भी पता चलता है. The annual and seasonal distribution of rainfall determines the available water supply to plants and the active growth period of crops. Next is the relief. The low-lying lands like plains, river valleys and deltas are more suitable for cultivation of crops than hilly areas. Hilly areas से ज़्यादा अच्छे जो जगह हैं वो हैं plains, river valleys और deltas, जहाँ पे अच्छी cultivation of crops किया जा सकता है. This explains why in India the northern plains provide the agricultural land as compared to the Himalayas or the Deccan Plateau. इसलिए इंडिया में जो northern plains हैं वहाँ पे agricultural land ज़्यादा हैं as compared to Himalayas or Deccan Plateaus. Next comes the soil. Next factor kya hai? Soil. Soil vary in their chemical composition. Alag alag jagah ke soils ka chemical composition jo hai wo alag hota hai. Hence different types of soils are suitable for different crops. For example, rice grows best in clay alluvial soil. राइस कौन से सॉइल में सबसे अच्छा उगता है? क्ले या अलूवियल सॉइल में. वाइल ब्लैक लावा सॉइल इज सूटेबल फॉर कॉटन. और कॉटन के लिए ब्लैक लावा सॉइल सूटेबल है. नेक्स्ट फैक्टर इज द ह्यूमन फैक्टर्स. फैक्टर्स लाइक कॉस्ट ऑफ फार्मिंग, मार्केट फॉर अ कमोडिटी, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज, अवेलेबिलिटी ऑफ लेबर, कैपिटल, सिस्टम ऑफ लैंड ओनरशिप एंड गवर्नमेंट पॉलिसी ऑल्सो इन्फ्लुएंस एग्रीकल्चर ऑफ अ रीजन. किसी भी रीजन के एग्रीकल्चर को ये सब चीज़ें जो हैं, ये सब फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं. ये सभी ह्यूमन फैक्टर्स हैं. नाउ द टाइप्स ऑफ फार्मिंग. देर आर टू ब्रॉड टाइप्स ऑफ फार्मिंग दैट प्रिवेल्स इन वेरीड पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. अब कौन कौन से तरह के फार्मिंग हैं? सबसिस्टेंस फार्मिंग एंड कमर्शियल फार्मिंग. सो लेट्स रीड अबाउट देम. सबसिस्टेंस फार्मिंग. वॉट इज दिस सबसिस्टेंस फार्मिंग चिल्ड्रन? Subsistence farming involves small-scale farming activities which provide sufficient food for the farmers and their families. जो subsistence farming होती है उसमें छोटे scale पे, बहुत छोटे scale पे farming activities होती है जिससे कि sufficient food farmer के लिए और उसकी family के लिए हो जाता है. The little surplus produce is sold or exchanged for something else. और जो भी थोड़ा बहुत surplus होता है, थोड़ा बहुत भी जो बचता है
जो उगता है उसमें से जो बचता है अपने फैमिली को यूज करने के बाद वो सेल कर दिया जाता है, उसको सेल करके कुछ चीज़ें जो रिक्वायरमेंट की होती है उनकी वो ले लेते हैं। इट वॉज फर्स्ट प्रैक्टिस इन द नाइल, यूफ्रेटिस एंड इंडस वैलीज। कहाँ कहाँ ये प्रैक्टिस थी सब्सिस्टेंस फार्मिंग की? नाइल, यूफ्रेटिस एंड इंडस वैली, दिस इज सब्सिस्टेंस फार्मिंग, छोटे अमाउंट में चीज़ें उगाना। इट हैज़ बीन प्रैक्टिस्ड ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड में कहीं ना कहीं इनकी प्रैक्टिस हुई है, सब्सिस्टेंस फार्मिंग हुआ है। टाइप्स ऑफ सब्सिस्टेंस फार्मिंग, इस फार्मिंग के भी दो टाइप्स हैं। सब्सिस्टेंस फार्मिंग इज फर्दर क्लासिफाइड इनटू इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग एंड प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग। द इंटरप्रिटेशन, ऑर्गेनिक फार्मिंग इज अ टाइप ऑफ फार्मिंग इन विच ऑर्गेनिक मैन्योर एंड नेचुरल पेस्टिसाइड्स आर यूज्ड इंस्टेड ऑफ केमिकल्स, केमिकल्स की जगह नेचुरल पेस्टिसाइड्स यूज किए जाते हैं, ऑर्गेनिक मैन्योर यूज किया जाता है। नो जेनेटिक मॉडिफिकेशन इज डन टू इंक्रीज द यील्ड ऑफ द क्रॉप। नाउ चिल्ड्रन, लेट्स रीड अबाउट द इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग। क्या होती है ये इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग? दिस टाइप ऑफ फार्मिंग इज कन्फाइंड टू डेंसली पॉपुलेटेड कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड। जो बहुत डेंसली पॉपुलेटेड कंट्रीज होते हैं वहाँ पे ये इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग की जाती है। फार्मिंग इज प्रैक्टिस्ड ऑन अ स्मॉल पीस ऑफ लैंड, देन इट इज प्रैक्टिस्ड इन डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज वेयर कल्टिवेबल लैंड इज स्केर्स, जहाँ कल्टिवेबल लैंड जो है वो कम मात्रा में होती है। मोर देन वन क्रॉप इज रेज्ड ऑन द सेम पीस ऑफ लैंड इन वन ईयर, एक साल के अंदर उस एक ही फील्ड में एक से ज्यादा क्रॉप्स उगाए जाते हैं। इट डिपेंड्स हेविली ऑन ह्यूमन लेबर। फूड क्रॉप्स लाइक राइस, व्हीट, मेज एंड पल्सेस आर ग्रोन इन दिस टाइप ऑफ फार्मिंग। नेक्स्ट इज द प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग। प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग इज बेस्ड ऑन द ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ फार्मिंग। अब इसमें ट्रेडिशनल मेथड्स यूज किए जाते हैं फार्मिंग के। इट कैन बी फर्दर क्लासिफाइड इनटू टू टाइप्स। अब प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग को और दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन और स्लैश एंड बर्न, एंड नेक्स्ट इज द नोमैडिक हर्डिंग। अब लेट्स रीड अबाउट दिस वन फर्स्ट, शिफ्टिंग कल्टीवेशन और स्लैश एंड बर्न, क्या है ये मेथड? इन दिस टाइप ऑफ एग्रीकल्चर ट्रीज आर कट एंड बर्न टू क्लियर द लैंड वेयर कल्टीवेशन इज टू बी डन। जहाँ पे कल्टीवेशन करना है वहाँ पे ट्रीज को कट करके बर्न कर दिया जाता है। द ऐश एक्ट्स एज मैन्योर फॉर द क्रॉप्स, और जो राख बचती है वो क्रॉप्स के लिए मैन्योर का काम, खाद का काम करती है। आफ्टर टू थ्री ईयर्स व्हेन द सॉइल लूजेस इट्स फर्टिलिटी फार्मर्स शिफ्ट टू अनदर पीस ऑफ लैंड। अब जब दो तीन साल बाद जो सॉइल है जहाँ पे वो उगा रहे हैं वो सॉइल अपनी फर्टिलिटी खो देती है, इनफर्टाइल हो जाती है, तो फार्मर्स दूसरे पीस ऑफ लैंड पे शिफ्ट कर जाते हैं। द लैंड इज अगेन प्रिपेयर्ड इन द अबव मेंशन मैनर, और उस लैंड को फिर से वैसे ही प्रिपेयर किया जाता है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन इज ऑल्सो नोन एज बुश एंड फेलो और स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर। फाइन, इन दिस टाइप ऑफ एग्रीकल्चर क्रॉप्स लाइक मेज, कसावा, याम and potatoes etc. are grown. It is mainly practiced, ab kahan kahan hoti hai ye? In the tropical forest of the Amazon basin, the Congo basin, Southeast Asia and the northeastern states of India. Different names of shifting cultivation. Ab shifting cultivation ke alag alag naam kya hai? Shifting cultivation is known by different names in different countries. अलग अलग कंट्रीज में शिफ्टिंग कल्टीवेशन को अलग अलग नामों से बुलाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, झूम इन इंडिया, झूम एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन का ही टाइप है। मिल्पा इन मेक्सिको, रोका इन ब्राज़ील, लडांग इन मलेशिया, देन कॉनको इन वेनेजुएला, केंगिन इन फिलीपींस, दीज आर ऑल द नेम्स ऑफ शिफ्टिंग कल्टीवेशन। Now, nomadic herding. Nomadic herding is a traditional way of raising animals
where herders move from place to place, allowing their livestock to graze on naturally available vegetation. जो nomadic herding है वो एक traditional way है animals को grow करने का, जहाँ जो herders होते हैं, जो animals को पालते हैं, वो क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं और उनके जो livestock होते हैं, जो animals होते हैं उनके पास, उनको वो naturally जो available vegetation होती है उसमें graze करने के लिए छोड़ देते हैं. In this system, herders do not cultivate fodder but rely on the pastures they find during their migrations. वो कोई fodder grow नहीं करते हैं, ये वो cultivate नहीं करते हैं fodder, fodder नहीं उगाते हैं. वो किस पे भरोसा करते हैं, किस पे rely करते हैं, जो pastures available हैं, जब वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, जो भी pasture उनको मिलता है वहाँ वो graze करने के लिए छोड़ देते हैं. Because of the lack of investment in high-quality breeds and fodder, the production of milk and heat is generally low, typically sufficient to meet only the herder's basic needs. इसलिए क्या होता है, कुछ high-quality breed या कोई high-quality fodder नहीं खिलाते हैं वो किसको, animals को. तो इससे जो प्रोडक्शन ऑफ मिल्क है वो जनरली लो होता है, बस उतना ही होता है जो बेसिक नीड हर्डर की पूरी हो जाए. टू ऑब्टेन अदर नेसेसिटीज, हर्डर्स ऑफन सेल प्रोडक्ट्स मेड फ्रॉम द स्किन, वूल और बोन्स ऑफ देयर एनिमल्स. लेकिन अब उनको अपनी जो नेसेसिटीज पूरी करनी होती हैं हर्डर्स को, वो कैसे करेंगे, क्योंकि मिल्क तो उतना ही होता है जितना उनके लिए सफिशिएंट हो, बाकी वो कुछ सेल नहीं कर पाते हैं. तो अगर उनको कोई और चीज़ चाहिए होती है तो वो क्या करते हैं, जो एनिमल्स उनके पास होते हैं उन्हीं की स्किन, वूल या बोन्स से कुछ चीज़ें बना के बेचते हैं. कॉमनली रेज्ड एनिमल्स इंक्लूड, अब कौन कौन से एनिमल्स रेज करते हैं ये, कैटल, शीप, गोट्स, कैमल्स एंड याक्स. नाउ द कमर्शियल फार्मिंग, द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द कमर्शियल फार्मिंग इज ट्रेड. मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कमर्शियल फार्मिंग का, ट्रेड. इट इन्वॉल्व्स द प्रोडक्शन ऑफ अ लार्ज सरप्लस फॉर सेल्स एंड एक्सपोर्ट. द आउटपुट इज नॉट मेंट फॉर कंजम्पशन एट अ लोकल लेवल ओनली. दिस फार्मिंग इज प्रैक्टिस्ड ऑन लार्ज वास्ट एरियाज, ये बड़े एरियाज में प्रैक्टिस की जाती है ये कमर्शियल फार्मिंग. दो यील्ड पर एकर इज स्मॉल, टोटल प्रोडक्शन इज हाई. पर एकड़ जो यील्ड होता है वो तो कम होता है, लेकिन जो टोटल प्रोडक्शन होता है वो बहुत हाई होता है. द फार्मर्स कैरी आउट ऑल एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज विद द हेल्प ऑफ मॉडर्न मशीनरीज सच एज कंबाइन हार्वेस्टिंग. अब जो फार्मर्स हैं वो जितने भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज करते हैं इस कमर्शियल फार्मिंग में, वो सब मॉडर्न मशीनरीज से करते हैं, जैसे कि कंबाइन हार्वेस्टिंग. सी, दिस इज कमर्शियल फार्मिंग. The machine is being used, the modern machine is being used for harvesting. Okay, this is commercial farming. Now, commercial grain cultivation. The prairie in North America and the steppe lands in Eurasia are used to cultivate grain on a very large scale, the bulk of which is for world trade. It is practiced in those parts of the world where population is relatively low. जहाँ population कम होती है वहाँ पे इसको practice किया जाता है. And land is available in plenty. Population कम और land बहुत ज़्यादा जहाँ होता है वहाँ पे ये commercial grain cultivation किया जाता है. There are large farms ranging from 250 to 15,000 hectares. Little human labor is employed as all work from plowing to harvesting is done by machines. यहाँ पे बहुत कम human labor लगती है, क्योंकि जितना भी work होता है plowing से लेके harvesting तक का वो सब machineries के द्वारा किया जाता है. Agriculture is highly capital intensive. All the produce is stored in large silos or storage bins before being packed and shipped out. Wheat is the main crop and is of two varieties. अब wheat दो varieties की होती है, main crop है, और इसकी दो varieties कौन सी हैं? Spring and winter wheat. Fine children? Plantation agriculture. The crops are mainly grown for profit and resemble factory products. Plants किस लिए grow की जाते हैं? Profit के लिए. In this type of agriculture, a single crop is cultivated on a large area. A plantation agriculture में क्या होता है, एक single
क्रॉप कोई कल्टिवेट किया जाता है एक बड़े एरिया में. इट इज बोथ लेबर इंटेंसिव एंड कैपिटल इंटेंसिव. सी शुगर केन कल्टिवेशन, आपने देखा होगा जहाँ शुगर केन की प्लांटेशन होती है केवल शुगर केन ही शुगर केन लगे होते हैं वहां पे. ओके, और सिंगल क्रॉप इज बीन कल्टिवेटेड. द प्रोडक्ट्स ऑब्टेन फ्रॉम द प्लांटेशन एग्रीकल्चर आर प्रोसेस्ड नियर फील्ड्स. Efficient means of transports are essential for transporting the plantation crops. Some plantation crops are, अब कौन से हैं वो plantation crops? Tea, coffee, spices, rubber, banana, sugarcane and cotton. Plantation agriculture is mainly practiced in tropical countries like the rubber plantation in Malaysia. Rubber plantation कहाँ होता है? Malaysia में, जो tropical countries हैं. The coffee plantations in Brazil. The tea plantation in India and Sri Lanka. See, tea plantation in India. पूरे चाय के बागान, और कुछ नहीं उगाता है वहाँ पे, केवल चाय के बागान ही होते हैं. A single crop. Now comes the dairy farming. Cattle provide us with milk and we use this milk to make various dairy products. कैटल जो है वो हमें क्या प्रोवाइड करते हैं? मिल्क देते हैं और उससे क्या बनते हैं? अलग अलग डेयरी प्रोडक्ट्स बनते हैं. नियरली ऑल कमर्शियल मिल्क प्रोडक्शन कम्स फ्रॉम डेयरी फार्मिंग. द मेन रीजन्स ऑफ द वर्ल्ड इन्वॉल्व इन कैटल फार्मिंग आर, अब कौन कौन से रीजन्स हैं कैटल फार्मिंग में? यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका. सी डेयरी फार्मिंग मार्केट गार्डनिंग एंड हॉर्टिकल्चर. अब हम पढ़ेंगे ये मार्केट गार्डनिंग क्या होती है और हॉर्टिकल्चर क्या है. मैनी एरियाज इन मोस्ट कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड स्पेशलाइज इन द कल्टिवेशन ऑफ वेजिटेबल्स फ्रूट्स एंड फ्लावर्स फॉर अर्बन मार्केट्स. बहुत सारे कंट्रीज में, वर्ल्ड के बहुत सारे कंट्रीज में और बहुत अलग अलग एरियाज में क्या होता है कल्टिवेशन किस में, स्पेशलाइज कल्टिवेशन किस में होता है? वेजिटेबल्स फ्रूट्स एंड फ्लावर्स. Market gardens are usually located outside towns and cities. अब ये market gardens जो होते हैं कहाँ होते हैं? ये city के बाहर होते हैं. Where soil and climate are favorable and land is available. जहाँ एक तो पहली बात तो land available होती है, land होता है और वहाँ पे climate, जो soil होता है और climate होता है वो favorable होता है. As most of the produce is perishable. It must reach the markets quickly. Perishable means वो जल्दी खराब होने वाला होता है, तो वो जल्द से जल्द मार्केट तक पहुँचना चाहिए. Before it spoils, उसके spoil होने से पहले वो मार्केट तक पहुँच जाना चाहिए. Therefore, besides the market, this form of agriculture also requires an efficient transport system for quick movement of produce. एक तो मार्केट होना ज़रूरी है इसका और दूसरा इसके लिए एक एफिशिएंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम होना चाहिए जिससे जल्द से जल्द ये जो प्रोड्यूस है ये मूव हो जाए मार्केट तक. रेफ्रिजरेटेड ट्रक्स विद स्टोरेज फैसिलिटीज आर ऑफन यूज्ड. और इसके लिए बहुत बार क्या यूज़ किया जाता है? रेफ्रिजरेटेड ट्रक्स, जिसमें रेफ्रिजरेशन की व्यवस्था होती है, ठंडा रखने की व्यवस्था होती है, वैसे ट्रक्स और जिनकी स्टोरेज फैसिलिटीज होती है वो यूज़ किए जाते हैं. फाइन चिल्ड्रन, Now comes the mixed farming. क्या होती है ये mixed farming? Livestock ranching and the cultivation of crops are carried on side by side, due to which it is called mixed farming. Crops की cultivation भी होता है और livestock ranching भी होती है, इसलिए दोनों चीज़ें होने के कारण इसे mixed farming कहा जाता है. It is practiced in the temperate grassland with low rainfall. जहाँ low rainfall होती है कहाँ? Temperate grasslands में, वहाँ होती है ये mixed farming. Large numbers of one type of livestock are raised on huge ranches for their milk, meat and wool. Careful breeding, tending and feeding of livestock entails huge capital investment on the ranches. Farms vary in size from about 80 acres in Europe to over 300 acres in the USA, Canada and Australia. The अब जो farms होते हैं जिसपे crops grow किए जाते हैं वो vary करते हैं size में, अलग अलग size के होते हैं. The crops produce high yields to feed the farmers and livestock. A large amount of the crop is also sold commercially.
और इसमें से जो प्रोड्यूस होता है उस जो क्रॉप जो है उसका लार्ज अमाउंट एक वो कमर्शियली भी सोल्ड किया जाता है. स्किल्ड पर्सन्स आर हायर्ड ड्यूरिंग प्लांटिंग एंड हार्वेस्टिंग फॉर द केयर ऑफ द लाइफ स्टॉक. मोस्ट क्रॉप वर्क इज मैकेनाइज्ड. जितना भी क्रॉप वर्क होता है ज्यादातर वो मैकेनाइज्ड होता है. सी इन मिक्स्ड फार्मिंग लाइफ स्टॉक एंड कल्टिवेशन ऑफ क्रॉप्स आर कैरीड साइड बाई साइड. यहाँ आप देख सकते हैं कि क्रॉप्स का कल्टिवेशन भी है और लाइफ स्टॉक भी है, एनिमल्स भी हैं यहाँ पे. ओके, नाउ एआई फैक्ट्स. बाय कलेक्टिंग डेटा ऑन प्लांट ग्रोथ एआई कैन हेल्प प्रोड्यूस क्रॉप दैट आर लेस प्रोन टू डिजीज एंड बेटर अडेप्टेड टू वेदर कंडीशंस. नाउ कम्स द कोऑपरेटिव फार्मिंग. इन दिस टाइप ऑफ फार्मिंग अ ग्रुप ऑफ फार्मर्स वॉलंटरली pool their land and resources in order to form a cooperative society. अब इस farming में क्या होता है, कुछ farmers के एक group होता है जो voluntarily क्या करते हैं, pool करते हैं अपने land को और resources को, जिससे कि वह cooperative society बन सके. Cooperative farmers help people to attain loans to buy and hire machinery, good quality seeds and fertilizers. अब जो कोऑपरेटिव फार्म्स हैं वो लोगों को क्या करते हैं, मदद करते हैं कि वो लोन ले सकें, जिससे कि वो क्या क्या खरीद सके, मशीन्स खरीद पाते हैं, मशीनरी खरीद सकें, अच्छी क्वालिटी के सीड्स और फर्टिलाइजर्स खरीद सकें. दे प्रोड्यूस क्वालिटी प्रोडक्ट्स एट चीपर रेट्स एंड सेल देम एट प्रॉफिटेबल रेट्स. सच फार्म्स आर वाइडली फाउंड. अब कहाँ कहाँ हैं ये फार्म्स, इस तरह के कोऑपरेटिव फार्म्स? यूरोपियन कंट्रीज सच एज डेनमार्क, the Netherlands, Belgium, Italy, etc. In India, cooperative farming is practiced in Tamil Nadu. India mein Tamil Nadu mein cooperative farming ki jati hai. Next is the collective farming. Collective farming is also known as communal farming. Iska ek aur naam kya hai? Communal farming. This is the type of agricultural production in which the holdings of many farmers are operated as a joint enterprise. In this type of agricultural production, member owners engage jointly in farming activities. वो जो member owners होते हैं, members या owners होते हैं, वो jointly farming activities करते हैं. The collective farms are run on the principle of common ownership of resources and on pooling of income and labor. Now, children, the spot inspect some questions to do. Write the examples of secondary activities. Secondary activities kaun kaun si hoti hain? First is the turning of raw cotton into textile. Okay? So, write down here. Turning of raw cotton into textile. This is a secondary activity, and the second one is creating furniture from wood. Creating furniture from wood. Okay, these are the secondary activities. Next is name two forms of primitive substance farming. First is the shifting cultivation and pastoral nomadism. Okay? Which is a primary human activity? Primary human activity is the agriculture. Agriculture is the primary human activity. Write two other names of shifting cultivation. Abhi humne padha shifting cultivation ke aur kaun se naam hai? One is slash and burn. And the other one is bush and fallow. Okay? Define nomadic herding.
अभी आपने पढ़ा है नोमैडिक हर्डिंग के बारे में, सो जस्ट राइट इट डाउन. ओके, नेक्स्ट कम्स द विटिकल्चर. व्हाट इज विटिकल्चर? दिस एक्टिविटी इज प्रैक्टिस्ड इन रीजन्स हैविंग मेडिटेरेनियन क्लाइमेट. जहाँ पे मेडिटेरेनियन क्लाइमेट होता है वहाँ पे ये विटिकल्चर की जाती है. द एक्सटेंसिव कल्टिवेशन ऑफ ग्रेप्स इन अ वाइन यार्ड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ वाइन इज कॉल्ड विटिकल्चर. वाइन यार्ड में जो ग्रेप्स का कल्टिवेशन होता है, एक्सटेंसिव कल्टिवेशन होता है जिससे कि वाइन तैयार की जाती है, उसे कहा जाता है विटिकल्चर. ओके चिल्ड्रन, हॉर्टिकल्चर. अभी हमने जब चैप्टर स्टार्ट किया था तो ये सब टर्म्स आए थे, आपको डिफाइन करने थे. नाउ यू विल बी एबल टू डिफाइन देम, क्योंकि अब आपने पढ़ लिया है कि क्या होते हैं. फाइन, तो अभी विटिकल्चर पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे हॉर्टिकल्चर. हॉर्टिकल्चर इज द साइंस एंड आर्ट ऑफ ग्रोइंग प्लांट्स. जिसमें प्लांट्स में क्या क्या है? फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फ्लावर्स एंड एनी अदर कल्टिवर. इट ऑल्सो इंक्लूड्स प्लांट्स कंजर्वेशन, लैंडस्केप रेस्टोरेशन, सॉइल मैनेजमेंट, लैंडस्केप एंड गार्डन डिजाइन, कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस एंड आर्बोरिकल्चर. सो हॉर्टिकल्चर में ये सारी चीज़ें होता, तो ये साइंस ऑफ आर्ट है ग्रोइंग ऑफ प्लांट्स, प्लांट्स को ग्रो करने का ही आर्ट है, लेकिन इसमें ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं, इन सब चीज़ों का भी ध्यान रखा जाता है. फाइन, नाउ द कैटलॉग चिल्ड्रन. एग्रीकल्चर, टेक्निक ऑफ कल्टिवेटिंग द सॉइल टू प्रोड्यूस क्रॉप्स टू फुलफिल मैंस प्राइमरी नीड्स. रैंच, रैंच क्या होता है? अ लार्ज फार्म वेयर कैटल्स आर रियर्ड. ओके, लाइफ स्टॉक रैंचिंग जिसे कहते हैं. डेयरी फार्मिंग, रियरिंग ऑफ कैटल फॉर मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स. हॉर्टिकल्चर, ग्रोइंग फ्रूट्स एंड फ्लावर्स इन स्पेशलाइज्ड फार्म्स. मिक्स फार्मिंग, कल्टिवेशन ऑफ क्रॉप्स एंड रियरिंग ऑफ एनिमल्स ऑन द सेम फार्म. नाउ अ लुक ओवर टू दिस चैप्टर. द बेसिक नीड्स ऑफ मैन आर फूड एंड क्लोथिंग. एग्रीकल्चर इज द प्राइमरी ह्यूमन एक्टिविटी. क्लाइमेट रिलीफ, सॉइल एंड ह्यूमन फैक्टर्स आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस एग्रीकल्चर. देन मोस्ट प्रिमिटिव मेथड ऑफ एग्रीकल्चर इज शिफ्टिंग कल्टिवेशन, ऑल्सो नोन एज स्लैश एंड बर्न कल्टिवेशन. अंडर डेयरी फार्मिंग कैटल आर रियर्ड फॉर मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स. विटिकल्चर इन्वॉल्व्स एक्सटेंसिव कल्टिवेशन ऑफ ग्रेप्स इन अ वाइनयार्ड. ओके, नाउ लेट्स डू द एस्टिमेशन कॉर्नर. चूज द करेक्ट ऑप्शन. दिस इज वन ऑफ द oldest economic activities of human. Banking, agriculture, viticulture, telemarketing. It is the agriculture. What is nomadic herding? A modern way of farming crops, a traditional way of raising animals, a method of fishing, a type of industrial farming. Nomadic herding ka matlab kya hai? A traditional way of raising animals. Dash is the crop grown in intensive subsistence farming. कौन से क्रॉप को intensive subsistence farming में grow किया जाता है? Rice, corn, tea, rubber. Rice. This fruit is cultivated in viticulture. Olives, grapes, apples, oranges. किसका cultivation किया जाता है viticulture में? Grapes का. An agricultural practice popular in North America is commercial grain farming, plantation farming, mixed farming, dairy farming. It's the commercial grain farming. Okay? Now, let's do the fill in the blanks here. Dash is the producer of coffee in the world. Brazil is the producer, largest producer of coffee in the world. Steel manufacturing are included in dash activities, in secondary activities. Dash farms help people to attain loans to buy and hire machinery. Which farms? Cooperative farms. Cooperative farms. Dash farming is confined to densely populated countries of the world.
It's intensive subsistence farming. Intensive subsistence. Intensive subsistence farming is confined to densely populated countries of the world. Rice requires dash soil to grow. Rice requires kaisi soil chahiye hoti hai rice ko ugne ke liye? Clay and loamy. So write down clay and loamy. Dash and dash are two varieties of wheat. Wheat ki do varieties ke baare mein abhi humne padha tha. It's spring and winter. Spring and winter are two varieties of wheat. Livestock ranching and cultivation of crops are carried on side by side in dash farming. Which farming? Mixed farming. Mixed farming. Okay? Now next is state whether the following statements are true or false. Agriculture is a primary activity. Yes, true. Cooperative farming is also known as communal farming. Yes, it is also true. Write down T. Growing vegetables through science and art is called horticulture. Yes, children, this is also true. So write down T here. Intensive subsistence agriculture is practiced in sparsely populated regions. No, this is false. It's practiced in densely populated regions. Shifting farming is also called crop rotation. False. The main objective of commercial farming is trade. Yes, true. Soil vary in their chemical compositions. Yes, this is also true. Fine, children. So here we complete our exercises and we complete the chapter 2, and I hope ये चैप्टर आपको समझ में आया, अच्छे से समझ में आया होगा. जस्ट गो थ्रू द चैप्टर वंस अगेन एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो. लेट्स मीट सून विद अ न्यू चैप्टर. टिल देन कीप लर्निंग एंड बी हैप्पी. बाय.